स्नो स्नो स्नो। हाँ क्या? आ जाओ आ जाओ आ जाओ। किसे कॉल कर रहे हो? उमार को? ये मुझे लग रहा है ये जो ढलान बनी हुई है ये लगेगी नीचे तक। वो इतनी आसानी से नहीं स्टार्ट होने लगी। पहले तो इतनी सारी बर्फ हटाएंगे फिर। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। आ जाओ। मैं गाड़ी का हाल देखूं अपना। बेचारी बिल्कुल ही दफन हो गई है। ओह माय गॉड, ये कैसे निकलेगी? ये तो बहुत ही बुरा हाल है। बेरोज हाल कोई नहीं है, हाल कोई नहीं है देखो। हाल देख लिया कितनी बर्फ। माशाल्लाह नजर न लग जाए बर्फ का। आराम से दरवाजा ओपन करके बैठ जाओ और स्टार्ट करके बैठ। ये करो खड़ाई से। ये देखो ये गाड़ियाँ भी मेरे ख्याल से ये भी नहीं यूज़ करते। तेरी वीडियो बनाता हूँ ना। हाँ ये थोड़ा सा दूर होके ना। ओके बाकी नहीं निकलनी, ये नहीं निकलनी, मुझे लगता है ये निकलेगी। आज लाइट है ना। वो बल्टीमा से वो भी लेना है। क्या? रखा ये साफ करने के लिए। इधर तो सही है ना, इससे आसानी होगी ना आपको। आसानी होती है ना इससे यार बंदा। और अभी तो 3 महीने पड़े हैं ना, अप्रैल तक जाके। स्टार्ट करो। उससे पहले स्टार्ट करता हूँ। तो ये स्टार्ट कर दो ना, ये बाद में कर देना। जब गर्म उतरेगी ना तब आसानी होगी। और केमिकल लिखा रहा है उन्हें? क्या केमिकल? केमिकल पड़ा नहीं अभी मैंने उसे। ओहो कैसे करना है? शायद इसे कर दो।
नहीं लगे लगे लगे। चलो शुक्र है। अब जोर कर वो बंद होगा लेकिन तो कैंस ना आराम से। देख दरवाजा कैसे खुलता है। यस खुल गया। स्टार्ट किया है। मैं सारी तरफ फोन लगता है, उधर लेके जाओ। चाबी इस तरह इसमें गाड़ी जान है थी अभी इसमें। चलो मैं इस तरह कहता हूँ, हीटर वगैरह चला देता हूँ। ये लगेंगे 5 मिनट, मेरे ख्याल 5-10 मिनट में ये हो जाएगा। हीटर मैंने चला दिया फुल पे, लेकिन मुझे लगता है निकलने का हाल वही है। निकलने में इसने आसानी से नहीं निकलना, क्योंकि आगे देखो, आगे तो हाल ही बहुत बुरा हुआ इस साइड पे। यार वो आते हैं मेरे ख्याल से इस तरह किया जाए गाड़ी को ना, इस तरह कर इसके शेवल कैसे मिलेगी शेवल। यार मैंने परसों कहीं देखा है शेवल। शेवल नहीं है, बिलचा ना, बेलचा यूज़ कर रहे होते हैं, वो बेलचा लेके आते हैं। किधर पता है किधर बल्टीमा से लाना पड़ेगा। बाल्टीमा से लाओ बेस्ट रहेगा। हाँ बेहतरीन। उसमें बर्फ तो हटा आप नीचे जब भी हटाओगे ना तुम ये पीछे डिग्गी में रखा करो ना, और ये पता क्या, या अंदर गाड़ी के अंदर रखा करो। ये वो यहाँ से निकाल के ना फ्री पार्किंग में लगा दी जाए। वो जो साफ करने वाले आते हैं ना, क्रेन वाले, वो जहाँ पे गाड़ी खड़ी हो वहाँ से तो नहीं ना साफ कर यार वो सब नहीं करेंगे यार। यहाँ से साफ करके गए हैं, ये देखना, यहाँ से ये साफ करके गए हैं। लेकिन अगर ये गाड़ी यहाँ पे ना खड़ी होगी फिर वो सारा साफ करके जाएंगे। इसे निकालते हैं और फ्री पार्किंग में लगा देते हैं। मे बी वो आए, आज तो वैसे भी छुट्टी, आज कहाँ आने वाले, इतने अच्छे वो कब से हो गए। ये हिलेगी इस तरीके से कि नहीं, ट्राई करूँ? ट्राई कर। मैं भी हिले परसों में निकाली थी ना। डोर बंद कर दो, दरवाजा बंद कर दो। डन बहुत है। यार इसकी क्या जरूरत है, लगाने की जरूरत नहीं भाई यार, कौन सा ड्राइविंग के लिए। दरवाजा बंद करना। हिलते हिलते जोर लगा, हिलते हिलते जाएगा सर। और दोबारा थोड़ा सा आगे, दरवाजा बंद कर दो। पीछे कुछ हुआ है, मूवमेंट हुई है? थोड़ा सा आगे करो। नहीं ओके, शायद ऊपर से
फिर से थोड़ा सा आगे कर लो ना। हाँ, क्या थी आगे गई यार, तो आगे करो। आगे करो फिर जी से। निकालो निकालो, हिलाओ हिलाओ। ओके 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 ओके, चलो अब मैं निकालता हूँ। देख लो। हाँ आती है, लेकिन करो मूव थोड़ा। थोड़ा सा ये बर्फ हटाने का आगे से बर्फ हटानी पड़नी है, पीछे से थोड़ी सी बर्फ हटाते हैं। बहुत है यार, लेकिन नहीं मुश्किल है। उस दिन तो ये व्हील जाम थे ना, आज व्हील सही है, लेकिन यार बर्फ बर्फ काफ़ी है। बर्फ का भी है, व्हील सही है। मेरे ख्याल में आज छोड़ देते यार, शेवल लेकर आएंगे निकालेंगे। क्या शेवल लेकर आएंगे निकालेंगे, व्हील तो जाम नहीं है ना। क्या कह रहे हो? मतलब नेक्स्ट ये शेवल ला के ना ये हटाएंगे ना, या अगर इधर किसी के पास है, जरूरी नहीं कि यार इधर यार मैंने परसों मैंने इधर कार्यक्रम में बिल्कुल जहन से निकल गया ना। पता नहीं प्रोफेसर वगैरह ने मैंने देखा था कि कहीं मैंने यार क्या ये शावल ना इससे ना इधर से निकालेंगे और वो फ्री पार्किंग में खड़ा करते हैं, ताकि वो साफ करके वहाँ आए। तो अब तो ठीक हो गया। काफी नहीं निकल ये राइट वाला आगे नहीं है ना, आगे तो सही है ना। ये सख्त है ना नीचे से। ये दरवाजा बंद कर दो ना। जस्ट निकलना चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल में आगे क्या प्रॉब्लम हो जाएगी। आई थिंक निकल जाएगी यार।
ये शायद मसला है। क्या कहते हो? थोड़ा सा आगे करो फिर निकल बस अब निकलो। बस फिर जाऊंगी। म्यूजियम जाएंगे फिर मैं। यार का तो इतना घुमाए भाई। इस तरह क्या? बिल्कुल इस तरह है ना। चल निकलो अब बस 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 ज़्यादा नहीं ज़्यादा नहीं ना वो गाड़ी को टच करोगे यार। मैं ला लूँ इसे थोड़ा। नहीं सही है जाम नहीं है ठीक है। ओके यस स्ट्रेट। निकलो थोड़ा साफ कर दो। क्या? ये साफ कर दो थोड़ा सा। ये तो टेंशन ही है। टेंशन नहीं है इससे बाद गाड़ी निकाल होती है। शेवर लेके बंदा। ये तो टेंशन है वाकई। लास्ट ट्राई। गिव इट लास्ट ट्राई। ओके हियर वी आर। आगे जा रहा हूँ। गुड वेल डन भाई वेल डन सक्सेसफुल। ओके पीछे कोई गाड़ी है? नहीं कुछ भी नहीं पीछे मुझे कुछ नहीं भी डायरेक्ट गाड़ी नहीं है ना। दरवाजा बंद कर दो ना। चलो भाई अब इसे मैं टोटल पीछे लेके आ रहा हूँ। पीछे लेके आता हूँ फिर पहले बर्फ़ साफ़ करते हैं फिर मैं उसे पार्किंग में खड़ा करता हूँ। पीछे बर्फ़ है। पीछे ऊपर बस और नहीं जाएगा। अच्छा साइकिल हटाना मैं उधर पार्क करता हूँ।
तो ये